डॉक्टर अंकित राठी साहब, बहुत स्वागत करते हैं आपका एफएम सनसिटी के इस मंच पर। धन्यवाद जी। डॉक्टर अंकित राठी बिल्कुल युवा हैं और जोधपुर के जाए जन्मे हैं। यस। और आपकी पढ़ाई लिखाई जो है हमने देखी आपके जीवन परिचय में, आप यूएसए भी घूम आए हैं, इटली भी घूम आए हैं और दिल्ली में भी आपने खूब सारा एक्सपीरियंस लिया है। हाँ जी, मैं घूमा नहीं हूँ, वहाँ पे एग्जाम्स देने गया था। हमारा आशय वही था कि पढ़ाई की पढ़ाई और घूमना का घूमना हो गया। जी हाँ, काफी सारे विशेषज्ञता आपने अब्रॉड से हासिल की? विशेषज्ञ मैंने इंडिया से ही हासिल की, उसके आगे के जो एग्जाम्स थे वो सब मैंने अब्रॉड में दिए हैं। जी। डॉक्टर अंकित राठी जी, या तो ऐसा कहा जाता है कि भाई नींद उन लोगों को नहीं आती है जो या तो बहुत ज्यादा धनाढ्य वर्ग के लोग हैं, या कर की चोरी करते हों, टैक्सेस की चोरियां करते हों, या ब्लैक का धंधा करते हों, उन्हें नींद नहीं आती, या कोई बीमार इंसान हो उसे नींद नहीं आती रात रात भर, या फिर एक तीसरा कुनबा और भी है जो कहीं दिल लगा बैठता है, उसे शायद नींद नहीं आती रातों की, कोई नींद चुरा ले जाता है। अब एक चिकित्सक की नजर में ये तीनों बातें आपके सामने हैं। हम इसमें मेडिकल साइंस को खोजते हैं और मैं आपको पहले एक स्लीप का थोड़ा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। हम हमारी ज़िंदगी का 1/3 हिस्सा नींद में बिताते हैं। 1/3 पार्ट ऑफ आवर लाइफ वी स्लीप। तो भगवान ने अगर हमको 1/3 हिस्सा सिर्फ सोने के लिए दिया है तो इसका बहुत बड़ा महत्व ज़रूर होगा। तो इसका महत्व ये है कि नींद में हम हमारी सारी बॉडी की जो एक्टिविटीज़ है, हीलिंग प्रोसेस है, वो सब शुरू करते हैं, बॉडी हील होती है। तो एक अच्छी नींद बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर एक अच्छी नींद नहीं होगी तो बॉडी में वो हीलिंग प्रोसेसेस पूरे नहीं होंगे। हील बोले तो भीतर की जो मरम्मत का कामकाज है वो नींद के दौरान ही होता है। यस। आप उसको फिजिकल मरम्मत बोल दीजिए, मेंटल मरम्मत बोल दीजिए, पर ये नींद के दौरान होता है और इससे हम हमारी स्वस्थ ज़िंदगी जी पाते हैं। और अगर ज़िंदगी का 1/3 हिस्सा स्वस्थ नहीं है तो हम किसी हालत में स्वस्थ ज़िंदगी नहीं बिता सकते। हाँ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि जो लोग रत जगह करते हैं ना, उन्हें उनके चेहरे पर अगले रोज सुबह जो है वो साफ नजर आती है। रात भर के जागरण की व्यथा, उनकी आंखें सूजी हुई होंगी, रात भर का हैंगओवर होगा, चेहरा लटका हुआ उतरा हुआ होगा। यस, इसलिए ही नींद बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। डॉक्टर साहब, नींद कितनी ज़रूरी है? कितने घंटे? देखिए, 6 से 7 घंटे की नींद एकदम एडिक्वेट है हमारे नॉर्मल प्रोसेसेस को वापस लाइन में लेके आने के लिए। ज़्यादा नींद भी हार्मफुल हो सकती है, कम नींद भी हार्मफुल हो सकती है। अच्छा, इसमें जो 6 से 7 घंटे आपने बताए हैं, उसमें साउंड स्लीप कितनी ज़रूरी है? साउंड स्लीप नींद की परिभाषा अलग होती है। स्लीप की क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। क्वांटिटी मैंने बताई 6 से 7 घंटे, पर क्वालिटी इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। जैसे आपको पता है हर जगह क्वालिटी इज़ सुप्रीम, क्वांटिटी डजंट मैटर मच। कुछ लोग 5 घंटे सो के भी बहुत स्वस्थ रहते हैं क्योंकि उनकी स्लीप क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो स्लीप क्वालिटी को देखना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है एज परस्पर क्वांटिटी के। और मैं बोलूँगा कि अगर स्लीप क्वालिटी अच्छी नहीं है तो क्वांटिटी डजंट मैटर। एक शायर कहते हैं डॉक्टर अंकित राठी जी कि सो जाते हैं थक के पत्थरों पे अखबार बिछाकर, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं लिया करते हैं। हाँ जी, जो फिज़िकली बहुत ज़्यादा अपने आप को एक्सर्ट करते हैं, फिज़िकल स्ट्रेंथ जिनमें अच्छी रहती है, स्टेमिना अच्छा रहता है, जो थक हार के सोते हैं उनकी नींद अच्छी होती है, पर उसके लिए रिक्वायरमेंट है कि वो स्लीप क्वालिटी अच्छी उनकी हो। अगर उनको कोई नींद में बीमारी है तो वो क्वालिटी मेंटेन नहीं कर पाएंगे। हम इसी चीज़ को देखते हैं कि कहीं आपकी नींद में कोई बीमारी तो नहीं है जो आपकी स्लीप क्वालिटी को हैम्पर कर रही है। वही बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर क्वालिटी अच्छी नहीं है तो मज़ा नहीं आएगा। हाँ, ये बात तो है। हम उस मेन मुद्दे पर आए, नींद में होने वाली जो खलल है, खुद को शायद खलल हो ना हो लेकिन आस पड़ोस वालों को ज़रूर खलल आप पहुंचा सकते हैं। कई लोग जो हैं डॉक्टर साहब, खर्राटे जो हैं इस कदर लिया करते हैं, अगर क्या कहें, कोई पहली मर्तबा अगर किसी को खर्राटे लेते हुए सुन ले या देख ले तो शायद डर जाए, बच्चा तो डर जाए।
कई लोगों के इतने खतरनाक खर्राटे होते हैं, लेकिन हम खर्राटों पर पहुंचेंगे। उससे पहले मैं जानना चाह रहा था कि नींद के आलम में अर्ध मूर्छित अवस्था में होता है इंसान, Yes. आधा बेहोशी जैसा ही होता है। Yes, yes. उसे शायद कुछ होश नहीं रहता। Yes. एक भ्रांति है कि यदि नींद में आपके सीने पर, आपकी छाती पर आपका हाथ रह जाए तो कई डरावने ख्वाब आते हैं। क्या ये केवल मिथ है? ये एक मिथ ही है, ऐसी कोई बात नहीं है। डरावने ख्वाब नींद की एक स्टेज में आते हैं, तो अगर आप नींद की उस स्टेज में नहीं हैं तो डरावने ख्वाब आपको नहीं आएंगे। तो डीप स्लीप में जाते हैं तब डरावने ख्वाब आपके मेंटल दिमाग में आने शुरू होते हैं। तो इसका फिजिकली कोई रिलेशन नहीं है। आप टेढ़े सो रहे हैं, उल्टे सो रहे हैं तो आपको ख्वाब आएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, सोने का अंदाज भी लोगों का जुदा होता है। कुछ लोग पेट के बल सोते हैं, कुछ लोग पीठ के बल सोते हैं, कुछ लोग जो है करवट बदल के सोते हैं, कुछ लोग करवटें बदलते ही रह जाते हैं, बेचारे नींद ही नहीं आती। हाँ, ये सब पोस्चर क्या होना चाहिए? ये सब अलग अलग पोस्चर्स हैं, जिसको जो सूट करता है वो उस हिसाब से अपना पोस्चर ले लेता है। पर अगर अपन लेटरली सोते हैं, मतलब टेढ़ा सोते हैं, तो देखा गया है खर्राटे सबसे कम उस पोजीशन में आते हैं। सीधा सोते हैं वो सबसे खराब पोजीशन है, सबसे ज़्यादा खर्राटे उस पोजीशन में आते हैं। तो अगर किसी को खर्राटे की बीमारी है फॉर एग्जांपल, तो वो चाहेगा कि उस पोजीशन में सोऊं जिसमें मेरे को सबसे कम खर्राटे आए, सबसे कम खलल पड़े मेरी नींद में। तो वो जनरली टेढ़ा सोएगा, दो तकिए लगा के सोएगा नीचे, या फिर अपना हाथ के सराहने सोएगा, तो वो टेढ़ी पोजीशन लेगा। तो टेढ़ी पोजीशन उन मरीजों के लिए सबसे सहूलियत वाली पोजीशन होती है, इसलिए वो पोजीशन लेते हैं। नींद की शुरुआत तो वो उस करवट बदल के सो लेता है, लेकिन कुछ देर बाद में नींद में उसे होश नहीं रहता और उसकी पोस्चर जो है उसका चेंज हो जाता है, और तब जो है कड़ाव सजता है भट्टी पर, वैसी आवाजें आती हैं। डॉक्टर साहब, ये बहुत बड़ी बीमारी है? जी, बहुत बड़ी बीमारी है, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि इस बीमारी के बारे में लोगों में जागरूकता नहीं है। सबसे बड़ी परेशानी की बात यह है कि कोई खर्राटे लेता है तो मैं यहाँ आपको बीच में टोकने के लिए बहुत माफी का तलबगार हूँ। ये बिल्कुल आपने सही कहा कि लोग अवेयर नहीं है, सावचेत नहीं है। विदेशों में तो हमने ये खबरें भी पढ़ी हैं डॉक्टर साहब कि ज्यादा खर्राटे लेने वाले जीवन साथी से अदालतों में तलाक तक मामले पहुंच जाते हैं। शायद भारत में तो ऐसा नहीं है, बेचारे बर्दाश्त कर लेते हैं। हाँ, भारत में अभी बर्दाश्त की सीमा उस तक नहीं पहुंची है क्योंकि पर विदेशों में वास्तव में मेडिको लीगल स्वीट होते हैं इस चीज के अगेंस्ट। भारत में अभी हमको जागरूकता करनी है सबसे पहले कि ये एक बीमारी है, इसका आप समाधान कीजिए, वरना आपके हेल्थ पे ये बहुत ही एडवर्स इफेक्ट देगी। ओके, तो डॉक्टर अंकित राठी से अब हम विस्तार से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर खर्राटे क्या हैं, खर्राटे क्यों आते हैं, और ये किस तरह की बीमारी का संकेत है। क्या खर्राटों जैसी बीमारी पर नियंत्रण पाया जा सकता है? इन तमाम मुद्दों पर हम आपसे चर्चा करेंगे, लेकिन यहाँ रुकना चाहते हैं एक म्यूजिकल ब्रेक के लिए। इस पहले म्यूजिकल ब्रेक में डॉक्टर अंकित राठी क्या सुनवाना चाहते हैं? हमारे लाखों श्रोता इस वक्त आपको लाइव सुन रहे हैं। मैं फना मूवी का एक गाना सुनना चाहूँगा, तेरे हाथ में मेरा हाथ हो, मेरे हाथ में तेरा हाथ। यस, बहुत ही अच्छा गाना। ये कमाल का गीत जो लिखा था प्रसून जोशी जी ने, और आज उनका जन्मदिन है, इसीलिए मैंने ये फरमाइश की। आइए सुनते हैं। चेस्ट फिजिशियन, छाती रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अंकित राठी। डॉक्टर राठी साहब, एक बार फिर आपका बहुत स्वागत करते हैं एफएम सनसिटी के इस मंच पर। और इस म्यूजिकल ब्रेक से पहले हमने बातचीत को जिस मोड़ पर छोड़ा था, वो खर्राटे क्या हैं, किस और इंगित करते हैं? आपने सुना होगा, जैसे बोला जाता है कि जो खर्राटे लेते हैं वो घोड़े बेच के सोते हैं, उनकी नींद बहुत अच्छी होती है, जल्दी से उठते नहीं हैं। पर ये धारणा एकदम गलत है। जो खर्राटे लेते हैं उनकी नींद अच्छी नहीं होती है। अच्छा। तो ये एक बीमारी है जो नींद में आती है। इसमें होता क्या है कि जैसे आदमी जो मोटा आदमी है, जनरली जो मोटापे हैं, मोटापे से रिलेटेड बीमारी है, तो आदमी जब सोता है तो उसकी नींद में सांस बार बार रुकती है, सांस रुकती है, जैसे कोई इसका गला घोट रहा है, और उसके कारण उसको बार बार चौंक के उठना पड़ता है, उसकी नींद पूरी नहीं होती है। इस बीमारी में ये परेशानी होती है। तो नींद आपकी जब पूरी नहीं होगी रात में, तब आप बट नेचुरल है, सुबह उठेंगे तो आपको मॉर्निंग हेडेक होंगे, आपका मतलब किसी भी चीज़ में मन नहीं लगेगा,
आप दिन भर नींद में ही रहेंगे। हाँ, दिनचर्या पूरी अस्त व्यस्त हो जाएगी। जी, तो ये सब प्रॉब्लम्स होती है। तो एक्चुअली रात में जब इस पेशेंट जो इस बीमारी से ग्रसित है वो सोता है, तो फिर उसका नींद में बार बार चोकिंग सेंसेशन होता है। खराटे जो हैं वो पूरे समय तक आपने ऑब्जर्व किया हो तो एक जैसे नहीं चलते हैं, कुछ टाइम तक चलते हैं, धीरे धीरे बढ़ते हैं, फिर एक एपनिया आता है। इस बीमारी को स्लीप एपनिया बोलते हैं। एपनिया मतलब स्लीप मतलब नींद में, एपनिया मतलब सांस का रुकना। तो जब खराटे चलते हैं और उसके बाद वो सांस रुकता है, 1 सेकंड, 2 सेकंड, 10 सेकंड, 15 सेकंड के लिए वो सांस रुकता है, वो जो सांस रुकता है वो बीमारी है। वो सांस नहीं रुकना चाहिए। उस सांस के रुकने से बॉडी में एकदम उठापटक शुरू हो जाती है, हलचल शुरू हो जाती है, और उस हलचल के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। बहुत बार ये सुनते हैं कि नींद में कोई आदमी एकदम स्वस्थ था, नींद में सोते सोते ही उसका स्वर्गास हो गया, सांसें बंद हो गई, पता ही नहीं चला कि ऐसा क्यों हुआ। तो उसका एक बहुत बड़ा कारण ये है, सडन डेथ का बहुत बड़ा कारण ये है। ओहो, यानी कि अचानक यदि रात को मृत्यु हो जाए तो इसके माने ये नहीं है कि रात को हार्ट फेल हो गया। ये बहुत कॉमन है कि हार्ट फेलियर हो गया, सब लोग ऐसे ही बोल देते हैं। पर उसका ये कारण ये भी है सडन डेथ का कि रात में सोते सोते उनको बहुत सालों से खराटे आते थे, उनको पता ही नहीं था कि ये बीमारी है, और फिर किसी दिन रात में वो भयानक रात आई जब उनका सांस वापस ही नहीं आया और वो नींद में ही चल बसे। तो ये चीज़ जाननी बहुत ज़रूरी है, ये बहुत ही घातक बीमारी भी है। तो ये किन लोगों को राम नाम सत्य हो सकता है रात को नींद में? देखिए, इसके कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं, वो हमको जानने बहुत ज़रूरी हैं। जैसे एक है मोटापा एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है। मोटापे से क्या होता है कि जो अपनी गर्दन है, गर्दन के आसपास पूरा फैट जमा हो जाता है, और ये फैट जो गर्दन के पास की मसल्स हैं उनको अपना काम नहीं करने देता है रात में, उनको अपने एयरवेज को खुला रखने में मदद नहीं करता है, उनके ऊपर दबाव आता है, और फिर ये जब एयरवेज बंद होते हैं तो सांस बंद हो जाती है। तो बेसिकली इसीलिए नींद में तो जो मसल्स हैं वो एक्टिव रहती है, तो ये एयरवेज को ओपन रखती है, और जैसे ही सोते हैं तो मसल्स भी रिलैक्स हो जाती है, तो उसके कारण धीरे धीरे ये बीच में रुकावट पैदा हो जाती है। ये रुकावट के कारण ही खराटे बनते हैं, और एक टाइम ऐसा आता है जब ये रुकावट बहुत बढ़ जाती है तो फिर सांस बंद हो जाता है। ओके, डॉक्टर अंकित राठी, इस बीच एक जिज्ञासा है कि क्या नॉर्मल तकिया इस्तेमाल करने से, यानी कि आपकी गर्दन के नीचे या खोपड़ी के नीचे मामूली सी ऊंचाई वाला तकिया अगर इस्तेमाल किया जाए तो उसमें कोई फर्क पड़ेगा? फ़र्क ऐसा पड़ेगा कि अगर नॉर्मल तकिया आपने यूज़ किया है तो आपको खराटे थोड़े कम हो सकते हैं, पर बीमारी नहीं जाएगी। ओके, आप ऐसा है कि बीमारी आपके अंदर है, पर आप बीमारी को किसी तरह थोड़ा सा सुधारने के लिए, जैसे मैंने आपको बताया, आप टेढ़ा करवट लेके सोते हैं ताकि खराटे कम हो जाए, वो वाली बात है। ये जुगाड़ टेक्नोलॉजी है, स्थायी इलाज नहीं है। नहीं, ये स्थायी इलाज बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, इसके शुरुआती लक्षण क्या हो सकते हैं डॉक्टर साहब? शुरुआती लक्षण ऐसे होते हैं कि एक तरफ लक्षण होते हैं रात में जब पेशेंट सोता है, और एक तरफ लक्षण होते हैं दिन में जब पेशेंट जागता है। तो सबसे पहले रात की बात करते हैं। रात में जोर जोर से खराटे आना, सबसे पहली चीज। आसपास के लोगों को बहुत डिस्टरबेंस होता है। उसे खुद को तो शायद नहीं पता होगा ना, उसके खुद को तो कुछ नहीं पता चलता, खुद तो मानने को भी तैयार नहीं होते। जब तक उनको ऑडियो रिकॉर्डिंग नहीं सुनाई जाए वो मानते नहीं कि मैं खराटे लेता हूँ, पर उनके पार्टनर्स जरूर बहुत तंग रहते हैं। आप कभी अगर ट्रेन में सफर करते हैं, नाइट जर्नी है, तो पूरी ट्रेन के डब्बे को ऐसे बुझा देते हैं वो लोग। बिल्कुल सही कह रहे हैं। खराटे सबसे बड़ी एक लक्षण। उसके बाद में खराटों के साथ साथ चोकिंग सेंसेशन होना, बीच बीच में चौक के उठना, जब सांस रुकता है तो आदमी चौक के उठता है। उसके बाद बार बार गला सूखना, बार बार उठ के आपको पानी पीना पड़ता है। हलक बिल्कुल सूख जाते हैं ऐसे मरीजों के। और फिर बार बार यूरिनेशन के लिए उठना, बार बार आपको पेशाब लगना, बार बार आपकी नींद टूटती है, बार बार आप पेशाब करना चाहते हैं। तो ये सब चीज़ें रात में होती हैं। दिन में पेशेंट जब सुबह उठता है तो एकदम नॉन रिफ्रेश्ड स्लीप लेके उठता है। मतलब ऐसा लगता है कि हेडेक हो रहा है, रात में नींद अच्छी नहीं हुई, जैसे कोई हैंगओवर में ही है। दिन भर ऐसा ही निकलता है उसका, दिन भर ऐसा लगता है नींद में है। कभी भी एकांत में छोड़ दीजिए उसको 10 मिनट, वो उधर ही झपकी ले लेगा। और उसके बाद बिहेवियरल चेंजेस होने शुरू हो जाते हैं, जैसे चिड़चिड़ापन आ जाता है स्वभाव में। और ये जो नींद है दिन की,
इसको हम एक्सेसिव डे टाइम स्लीपीनेस बोलते हैं, मतलब दिन में बहुत ज़्यादा सो रहा है, एक्सेसिव सो रहा है क्योंकि रात की नींद अच्छी नहीं हुई है। तो ऊँघना भी उसी का एक हिस्सा है। हाँ, दिन में जो ऊँघ लेते हैं। हाँ जी। देखिए, खाना खाने के बाद थोड़ा सा किसी को नींद आ जाना वो स्वाभाविक है, पर आप टीवी चल रहा है तो भी आप देखते देखते सो गए, किसी से बात करते करते सो गए, तो ये जो है ये पैथोलॉजिकल चीज़ हैं, ये चीज़ें हैं जो गलत है, जो नहीं होनी चाहिए सामान्यतः। डॉक्टर साहब, जांच क्या हो सकती है इसकी जांच हम ऑफ कोर्स बीमारी नींद की है तो नींद में ही जांच करनी पड़ेगी। तो इसकी जांच जो होती है वो स्लीप टेस्ट होती है, जिसको पॉलीसोम्नोग्राफी कहते हैं मेडिकल लैंग्वेज में। और साधारण भाषा में स्लीप टेस्ट कहते हैं। तो आदमी जब रात में सोता है तो उसमें उसके ऊपर एक मशीन लगाई जाती है, बेसिकली ईसीजी जैसी मशीन, ईसीजी निकालते हैं जैसे लोगों को पता है, उस तरह की एक मशीन होती है। वो मशीन लगा के उसकी रात की सारी एक्टिविटीज़ नोट की जाती है। करीब 14 से 15 पैरामीटर्स नोट किए जाते हैं, हार्ट रेट, ऑक्सीजन, जो भी आप बोलें, ब्रेन की एक्टिविटी, हार्ट की एक्टिविटी, और उसके बाद में उनका सब पैरामीटर्स का विश्लेषण करके हम इस निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि उनको ये बीमारी है कि नहीं है, स्लीप एपनिया की बीमारी है कि नहीं है। अगर उनको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है तो उनको उपचार लेना चाहिए। डॉक्टर साहब, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि जैसे मान लीजिए आपने कहा कि नींद में यदि खर्राटे की बीमारी किसी व्यक्ति को है तो उसकी जांच भी नींद में ही होगी, उस मरीज को सोना होगा, और हो सकता है वो इतना कॉन्शियस हो कि खर्राटे लेना उस रात भूल जाए जब आप जांच कर रहे हो। देखिए, वो खर्राटे तो लेगा पर उसको नींद आएगी नहीं आएगी, उसकी कोई गारंटी नहीं। हाँ, उसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि क्या होता है कि बहुत बार डर के मारे वो नई जगह पे आया है, कोई हॉस्पिटल में ये टेस्ट होता है, हॉस्पिटल में भी हो सकता है, घर में भी हो सकता है ये टेस्ट, पर हॉस्पिटल सेटिंग में ये टेस्ट करना ज़्यादा बेटर है, क्योंकि जो पेशेंट है उसकी सारे पैरामीटर्स हॉस्पिटल में ही चेक हो सकते हैं। तो हॉस्पिटल सेटिंग में ये टेस्ट करके अगर उसको हॉस्पिटल में नींद नहीं आती तो लाइट सेडेशन दे देते हैं हम लोग, लाइट सेडेशन की एक गोली देते हैं ताकि वो नींद में चला जाए। उसको नींद नहीं आएगी तो वो टेस्ट कंप्लीट नहीं होगा। 3 से 4 घंटे की नींद चाहिए होती है इस टेस्ट को कंप्लीट करने के लिए, और फिर इसकी रिपोर्ट के आधार पे हम आगे डिसाइड करते हैं कि पेशेंट को इसका ट्रीटमेंट देना है, ये बीमारी है कि नहीं है। डॉक्टर साहब, यदि आप कंफर्म कर देती है आपकी तमाम तरह की जो जांचें हैं कि फलां शख्स को खर्राटे की बीमारी है और अब उसका स्तर या तो कम हो सकता है या बहुत ज़्यादा हो सकता है, तो उस खर्राटों के स्तर के आधार पर आप इलाज शुरू करते हैं? यस, एकदम सही। ये हम डिवाइड करते हैं माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर डिजीज़ में। तो माइल्ड डिजीज़ में देखा गया है कि और दूसरे तरह के ट्रीटमेंट्स हैं, डेंटल अप्लायंसेज हैं, वो भी काम करती है। डेंटल अप्लायंसेज से मेरा मतलब है कि दांतों के अंदर एक इंस्ट्रूमेंट डाला जाता है, उसको सोते समय उसको बस पहन के सोना है और उससे उसके खर्राटे बंद हो जाते हैं, बीमारी क्योर हो जाती है। पर अगर मॉडरेट और सीवियर बीमारी है तो उसको एक सीपैप नाम से मशीन आती है, कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, वो मशीन लेनी पड़ती है, वो मशीन लगानी पड़ती है रात में सोते वक्त, तब उसके खर्राटे बंद होंगे, तब उसकी ये बीमारी का निदान मिलेगा। अच्छा, गोली दवाई से काम नहीं चलने वाला? इसका देखिए, जो प्रॉब्लम है वो मैकेनिकल है, जो प्रॉब्लम है वो मैकेनिकल है, वो सांस में रुकावट मैकेनिकल है, तो इसका हमको कुछ ना कुछ मैकेनिकल समाधान ही देना पड़ेगा। इसके लिए कोई गोली दवाई नहीं होती, इसका फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट सीपैप थेरेपी है, पॉजिटिव एयरवे थेरेपी, जिसके कारण उसका जो हवा का रास्ता है वो हमेशा खुला रहेगा और उसको खर्राटे नहीं आएंगे। एक और चीज़ है जो मैं इधर अपने श्रोताओं को बताना चाहूँगा कि ये बीमारी सिर्फ एक बीमारी नहीं है, ये बीमारी और बहुत सारी बीमारियों की जननी है। जैसे कोई हार्ट डिसीज़ हो गई, जैसे हाइपरटेंशन हो गया। जनरली क्या होता है, ऐसे मरीज़ भी बहुत आते हैं जो बोलते हैं कि मुझे बीपी की शिकायत है जिसके लिए मैं दवाइयाँ ले रहा हूँ, पर डॉक्टर हैं कि एक दवाई, उसके बाद एक दवाई, उसके बाद एक दवाई, दवाइयाँ बढ़ती रहती है पर बीपी कंट्रोल अच्छा नहीं है। तो उसका बहुत बड़ा कारण, छुपा हुआ कारण, ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है। शुगर की भी जननी ये है। ये बहुत सारी ऐसी मेटाबॉलिक बीमारियां हैं शरीर में जिसको ये या तो पैदा कर सकती है या उनको वर्स कर सकती है। तो ये चीज़ सिर्फ एक इस बीमारी को लेके मत सोचें, इस बीमारी का ओवरऑल हेल्थ पे जो इम्पैक्ट है वो बहुत ही खतरनाक है। इसके जो साइड इफेक्ट हैं वे भी खतरनाक हो सकते हैं। जी, बहुत ज़्यादा। डॉक्टर अंकित राठी साहब, एक जिज्ञासा मेरी यहाँ है कि क्या
तेज मिर्च मसाले वाले भोजन जीवने वाले लोगों में ये ज्यादा पाई जाती है? मतलब उसका खान पान कैसा होना चाहिए? नहीं, खान पान से इसका कोई संबंध नहीं है। इसका मेन संबंध मोटापे से है। अगर मोटा व्यक्ति है तो वो कराटे लेगा तो ये बीमारी के चांसेस ज़्यादा हैं। दूसरा संबंध है बहुत ज़्यादा पतला व्यक्ति है। अगर बहुत ज़्यादा पतला व्यक्ति है तो भी उसमें ये बीमारी हो सकती है। अच्छा। उसमें इसलिए हो सकती है कि जो मेन एयरवे है, जो जबड़ा है अपना, वो जबड़े में अगर फैट की मात्रा बहुत ज़्यादा कम है तो जबड़ा पीछे की तरफ खिसक सकता है। उससे सांस का जो रास्ता है वो चोक हो सकता है, उससे रास्ता छोटा हो सकता है। तो उनमें भी ये बीमारी पाई जाती है। पर 90% लोग मोटे होते हैं। अच्छा, डॉक्टर अंकित राठी जी, कई लोगों को हमने ये देखा है कि गुटखा जो लोग सेवन करते हैं, उन्हें पता है ये स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है, वो तमाम बातें जानते हैं, बहुत समझदार हैं वो लोग, लेकिन फिर भी वो लत के हाथों बहुत मजबूर होते हैं। उन्हें एक तलब पैदा होती है, तलब भी ऐसी कि वो तड़पा दे। कई लोगों को हमने ये भी देखा है कि रात को सोते वक्त भी वो मुंह में गुटखा दबा के सोएंगे, और जब कभी भी नींद खुल गई और रात को उठना पड़ा नेचुरल कॉल के लिए तो वो कुल्ला करेंगे और फिर गुटखा दबा के फिर सो जाएंगे। और यदि ऐसे व्यक्ति को खर्राटे की बीमारी है, हाँ, तो बहुत ही हानिकारक हो सकती है उनके लिए, प्राणघातक हो सकती है ये। क्योंकि बीच में अगर सांस रुका और हृदय गति पे कुछ असर आया तो वो जो गुटखा और है वो सांस की नली में चोकिंग कर सकता है, जो कि इमीडिएटली पेशेंट के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। जी डॉक्टर साहब, अंकित राठी जी, अपने पास 1 मिनट का समय है। मैं जानना चाहूँगा टिप्स के रूप में कि ऐसे लोगों को किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। सबसे पहले तो अगर ये आपके पार्टनर में ये बीमारी है तो उसे पहचानिए। अगर वो खर्राटा लेते हैं तो उसे पहचानिए। अगर उन्हें और कोई भी बीमारी है, बीपी, शुगर, तो इस बीमारी का निदान बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या बच्चों में भी ऐसा हो सकता है? बच्चों में भी पाई जाती है ये। बच्चों में आजकल जिस तरह से अपन देख रहे हैं कि बच्चों में भी मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो इसके कारण ये अब आजकल बच्चों में भी पाई जा रही है। वेस्टर्न वर्ल्ड में तो बहुत ज़्यादा कॉमन है, इंडियन सिनेरियो में भी अब कॉमन होती जा रही है। तो सबसे पहले इस बीमारी को पहचानिए। उसके बाद इसका आप एक सलाह लीजिए। सलाह लेनी बहुत ज़रूरी है। किसी से भी सलाह लीजिए, अपने जो फैमिली फिजिशियन है उनसे सलाह लीजिए, आपको कोई ना कोई सलाह ज़रूर मिलेगी। पर एक रिनाउंड व्यक्ति से सलाह लीजिए, मेडिकल व्यक्ति से सलाह लीजिए। आप सिर्फ लेमैन किसी से मत सलाह लीजिए, क्योंकि उनको, अधिकतर लोगों को इस बीमारी के बारे में पता नहीं है। तीसरी चीज़, अगर सलाह लेते हैं तो फिर अगर वो बोलते हैं कि ये बीमारी है तो किसी एक्सपर्ट के पास जाइए, इसका आप टेस्टिंग करवाइए। अगर टेस्टिंग में पॉजिटिव आता है तो इसको आप सीरियसली लीजिए और इसका ट्रीटमेंट कीजिए। सिर्फ इसको हवा में उड़ाने वाली बात नहीं है। शुरुआती दौर में डॉक्टर अंकित राठी, जब ये बीमारी पनप रही होती है, उसमें जो आपने बताया था कि दांतों के बीच में उस मशीन को रखा जाता है, या फिर यही बीमारी जब आगे चलकर बहुत सीवियर रूप धारण कर लेती है तब भी एक स्थायी रूप से मशीन उसे खरीदनी पड़ती है, तो ये खर्चा कितना है? ये मशीन कॉस्टली होती है। ये डिपेंड करती है कि उसकी बीमारी कितनी ज़्यादा है, क्योंकि इसमें मशीन में काफ़ी वेरिएंट्स आते हैं, CPAP, BiPAP, बहुत सारे वेरिएंट्स हैं। तो स्टार्टिंग बोलूँगा मैं आपको, करीब 25 से 30 हज़ार रुपये की मशीन आती है, और इसको ये जीवन भर लगानी है। ये इनको काफ़ी हद तक, अपने जीवन के बहुत हद तक, बहुत टाइम तक लगानी है इनको ये मशीन, तब इनको पूरी तरह से इस चीज़ से निवारण मिलेगा। वाह, डॉक्टर अंकित राठी जी, MD, चेस्ट फिजिशियन, छाती रोग विशेषज्ञ, आज आपने एक ऐसे लीक से हटकर विषय पर बहुत विस्तार से हमारे श्रोताओं को जानकारी दी। खर्राटों के बारे में कितना भयावह हो सकता है आपका नजरअंदाज करना खर्राटों को। सावचेत हों, अवेयर हों, यही संदेश डॉक्टर अंकित राठी की ओर से हम आपका हृदय से आभार व्यक्त करते हैं, आकाशवाणी जोधपुर और FM सन सिटी परिवार की ओर से। थैंक यू वेरी मच। बाकी साथ आई साहब